हेलो गाइस, आपका वेलकम है बिल्कुल एक नए वीडियो में। आगे आपको पता चलता रहेगा किस चीज के ऊपर वीडियो है। Coil replacement. अरे अंशु, अरे उसमें देखो सामने अलमारी में एक ग्लास रखा होगा, एप्पल 11 लिखा, उसमें पीछे पासवर्ड लिखा होगा, देखो। नई वाली दुकान पे जो वहाँ पर मिल जाएगा। नई वाली शॉप में है ना, बैक पैनल होगा। बैक पैनल नहीं, पन्नी नहीं है। देखो सामने। ठीक है, ग्लू लगाते हैं। वो 31 नहीं है। भैया 7678 7678। ठीक। बताएं क्या बोल रहे थे। NMOT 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 पहले तुमने पूछे थे, आपने ये कहा था कि बार किया है 1500। देख लो, कंफर्म कर लो, पक्का। NOBT NOBT ये लिए ये ले ले, काम का ले लो, अंदर कुछ है तो नहीं ना। ये है बबल आपका है। अरे भैया चलो ठीक है। वो आ गया मिडिल आ गई। ठीक है, ज़्यादा बड़ी हो जाएगी वीडियो, आई है कि नहीं है? कोई दिक्कत नहीं, यूट्यूब में डाल देंगे। चलने दो उसको।
बस इसको सूखने का इंतजार किया जाएगा। आपका वीडियो देखने का बहुत बहुत धन्यवाद। लाइक, सब्सक्राइब, शेयर। चलो इसको सूखने दो, 2-3 घंटे बाद।